प्रोटो नॉलेज में आपका खुशामदीद, खैर मकदम, स्वागतम। ये रूम हीटर में प्रॉब्लम क्या है, आज हम इसके बारे में जानेंगे कि आखिर ये आवाज़ क्यों कर रहा है। जब इसको हम चलाते हैं तो ये आवाज़ करता है, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आइए जानते हैं। इसको प्लग लगाते हैं इसका पहले बोर्ड में, उसके बाद इसका स्विच ऑन करते हैं, उसका चला करके हम आपको दिखाते हैं ये किस तरह की आवाज़ आ रही है। इसमें सब कुछ ठीक है, इसका सब कुछ ओके है, ना करंट है इसमें, ना इसकी मोटर ख़राब है, ना इसका एलिमेंट ख़राब है, ना इसका थर्मोस्टेट ख़राब है, सब कुछ इसका ओके है। मगर फिर भी ये चलता है तो ये आवाज़ करता है। इसकी मोटर जब चलती है, जब इसका ब्लोअर घूमता है, मूव करता है, तो ये काफ़ी तेज़ आवाज़ करता है। आइए हम इसको चला करके आपको चेक कराते हैं। तो हमने इसका स्विच ऑन कर दिया है बोर्ड से, और यहाँ से हम इसका स्विच दे रहे हैं। देखिए किस तरह की आवाज़ आ रही है, देख रहे हैं ये आवाज़। ये आखिर प्रॉब्लम क्या है करके चेक करते हैं और देखते हैं कि क्या परेशानी है जो इस तरह की आवाज़ कर रहा है ये। तो उससे पहले हमें स्विच ऑफ करना होगा। स्विच ऑफ करके प्लग निकाल देते हैं इसका, रिस्की होता है ये। तो बोर्ड से हमने प्लग निकाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसका चारों स्क्रू ओपन करेंगे और इसको खोल करके देखेंगे कि क्या परेशानी हो सकती है इसमें। आइए इसे खोलते हैं। तो फाइनली हमने इसके चारों स्क्रूज ओपन कर दिए हैं, ये देख सकते हैं आप। और इसका जो कवर है इसे हम बाहर निकालेंगे। उसके बाद देखेंगे कि आखिर इसमें क्या परेशानी है जो इतनी ज़ोर का आवाज़ कर रहा है ये। इसको ऐसे ही खोलना होता है कि इस तरह के जितने भी आपके रूम हीटर हैं सबको इसी प्रोसीजर से आपको ओपन करना होता है, ठीक है। किसी में यहाँ पे इंडिकेटर होता है या यहाँ पे इंडिकेटर होता है, इसमें नहीं है। तो आपको हम दिखाते हैं, ये देखिए इसमें धागा भी लिपटा हुआ है, इसको भी हम बाहर निकाल देंगे। और देखिए धागा हमने निकाल दिया इसमें से, क्योंकि ये मोटर को डैमेज कर सकता है, इसलिए निकालना ज़रूरी है। देखिए इसका ब्लोअर का जो ये एक पंखुड़ी है ये टूटा हुआ है, ठीक है। इसी वजह से ये चलता है तो वाइब्रेट करता है। समझ में आ गया आपको मेन प्रॉब्लम इसकी क्या है। इसका ब्लोअर का एक जो पंखुड़ी है ये टूटा हुआ है, तो हमें इसका ब्लोअर चेंज करना होगा। ब्लोअर चेंज करेंगे ये वाइब्रेशन करना बंद कर देगा, आवाज़ करना बंद कर देगा, ठीक है। तो आइए हम इसे रिप्लेस करते हैं। तो अब हम इसका नट खोलते हैं। नट खोलने के बाद इसका जो ब्लोअर है वो बाहर निकालेंगे और इसमें दूसरा ब्लोअर रिप्लेस करेंगे, ठीक है। ये देखिए नट खोला, ब्लोअर निकल के बाहर आ चुका है, ठीक है। और अब हम क्या करते हैं, इसका दूसरा ब्लोअर हम रिप्लेस कर देते हैं। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये न्यू ब्लोअर है, ठीक है। अब हम इसे रिप्लेस करेंगे। और जो पहले वाला ब्लोअर था ये देखिए टूटा हुआ है, ये वाला हिस्सा इसका, ठीक है। और ये न्यू हम इसको रिप्लेस कर रहे हैं। अब इसे हम ऐसे रखेंगे, तो इसे हमने अपनी जगह लगा दिया है और इसे हम टाइट कर देंगे। जो इसका नट है इसको हम टाइट कर देंगे कि नट हमें लिमिटेड टाइट करना होगा ताकि प्रॉब्लम ना हो, क्रैक ना हो, ठीक है। तो हमने इसको टाइट कर दिया है, ठीक है। बिल्कुल सही है ये, अब बिल्कुल सही प्रॉपर काम कर रहा है, आवाज़ नहीं आ रही अब, ठीक है। तो अब हम इसे चला करके एक बार चेक कर लेते हैं। स्विच ऑन कर दिया है हमने और ये स्विच देते हैं पहले। देखिए बिल्कुल ओके है, अब आवाज़ नहीं आ रही इसमें से, ठीक है। अब क्या करते हैं हम इसको इसको हम बंद कर देते हैं। स्विच इसका ऑफ करते हैं और स्विच ऑफ करने के बाद फिर इसका ऊपर का कवर हम लगा के इसको बंद करेंगे। फिर इसके बाद दोबारा हम चला करके चेक करेंगे इसको, ठीक है। स्विच ऑफ कर दिया, प्लग निकाल दिया, उसके बाद इसको इसकी बॉडी हम बंद कर देते हैं।
देख सकते हैं इसमें एक नट नहीं था, इसमें हमने नट लगा दिया है और ये थोड़ा लूज़ था तो इसे भी हमने टाइट कर दिया है। ठीक है, ये सब चीज़ें देखना होता है, ज़रूरी होता है, क्योंकि कोई प्रॉब्लम भी हो सकती है अगर आप बारीक चीज़ों पे आप ध्यान नहीं देते हैं तो। ठीक है, प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। देखिए बिल्कुल टाइट हो चुका है, ओके हो चुका। ठीक है, आइए इसे हम अब बंद करते हैं। तो फाइनली हमने चारों स्क्रूज इसके टाइट कर दिए हैं। ठीक है, और अब हम इसको चला करके चेक करवाते हैं आपको। ठीक है, इसको चला करके हम आपको दिखाते हैं। तो इसको हम यूँ रखेंगे और इसका प्लग लगाएंगे पावर में, स्विच ऑन कर दिया हमने। देखिए ये चल चुका, अब आवाज़ नहीं आ रही, बिल्कुल ओके है, गर्म हवा आ रही है। ठीक है, करंट वगैरह कुछ नहीं है, डन हो चुका। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए प्रोटो नॉलेज को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। पूरी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।